रथयात्रा जगा प्रेम सह वर्षारे भिजिबे भक्त। घांटिलाणी घूर्णिबलय 4 दिन प्रबल छेचिब। बिजुली घड़घड़ी वर्षा सह झटका पवन भय। तेरह जिला को येलो वार्निंग, मत्स्यजीवी को समुद्र मना। उत्तर बंगोपसागर में घूर्णिबलय सक्रिय, जार प्रभाव में सारा राज्य में 4 दिन वर्षा छेचिब। ए संभावना को देखि आसंता 24 घंटा लगी 13 जिला जारी होइछि येलो वार्निंग। केवल वर्षा हेब ता नुहे, जोर रे घड़घड़ी मारिब, बिजुली भी चमकिब। यह छड़ा घंटा प्रति 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगरे झटका पवन बहिबार संभावना मध्य रही। तेणु समुद्र कूलिया लोकों को अलर्ट करा जाइथिबा बेले 17 तारिख जाई मत्स्यजीवी को समुद्र भीतर को जीवाकू बारण करिछि पाणीपाग केन्द्र। थरे देखंतु एही सैटेलाइट दृश्य को। उत्तर बंगोपसागर और ता संलग्न दक्षिण बांग्लादेश पाखरे केमिति एक घूर्णिबलय सक्रिय रही। तेणु राज्य में 5 दिन जाए लगाण वर्षा नहीं चेतावनी जारी होइथिबा बेले गोटे दुईटी स्थान में प्रबल वर्षा संभावना रही। जेतेबेले कि कटक, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, भद्रक, बालेश्वर, जाजपुर, मयूरभंज और केन्दुझर जिले में प्रबल छेचिब बोली आईएमडी अनुमान करिछि। किंतु गंजाम, गजपति, नयागढ़, खोर्धा और सुंदरगढ़ में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा हेब एवं घंटा प्रति 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगरे झटका पवन बहिबार संभावना थिबा कहिछि पाणीपाग विभाग। मंगलवार तुलनारे बुधवार सकाळु वर्षा बढ़िथिबा बेले कंधमाल जिले में प्रबलरू प्रबल वर्षा हेउथिबारु आईएमडी पक्षरु ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायछि। तेबे आसंता 17 तारिख जाए राज्य में वर्षा जारी रहिबो। ओडिशा उपकूल में मेघुआ पाग सह 35 ରୁ 45 किलोमीटर बेगरे पवन बहिब। एपरिकी पवनर सर्वाधिक बेग घंटा प्रति 55 किलोमीटर अधिक जोर रे हेबार अनुमान करा जाउथिबारु मत्स्यजीवी को समुद्र मध्य को जीवाकू बारण करा जाइछि। मंगलवार भद्रक रे वर्षा एमिति हेला जे प्राय इलाका रे पानी पसिगला। सते जेमिति नदी बाड़ भांगी सहर को पशि आसी सेपरी स्थिति होइतिला। तेणु स्थानीय प्रशासन को स्कूल छुट्टी घोषणा करने को पड़ता। अन्य पक्षरे दिनक परे पुरी रे विश्व प्रसिद्ध रथयात्रा अनुष्ठित होबाकू जाउछि। वर्षकर विरति परि परंपरा अनुसार महाप्रभु श्री जगन्नाथ अणसर घर बाहरी भक्तों मेल को आसबे। सेथिपाई पुरी रे भिड़ जमिबा आरंभ होइथिबा बेले वर्षा वार्निंग भक्तों को अड़ुआरी पकाइछि। कारण भक्त चाहे जगन्नाथों प्रेम में भिजिबा पाई। मात्र एथरर घूर्णिबलय जगा प्रेम सह भक्तों को वर्षारे भी भिजाइब, सेथिरे संदेह नाही। ब्यूरो रिपोर्ट, दिनांक टीवी।